Hello students. Today I am going to discuss with you a topic that is the application of the recombinant DNA technology. So it has the recombinant DNA technology has application in the wider fields. So today I am going to discuss with you the topic that is the human insulin. The recombinant DNA technology has a wide application in the human insulin that production. So let's start the basic. First of all, introduction of the insulin. Insulin is a basically polypeptide hormone which is produced by the beta cells of the islet of Langerhans in the pancreas. So, beta, ye aapke pas, ye basically insulin ek aapka hormone hai, beta. Polypeptide ka matlab kya hai ki bahut sare peptide chains ka bana hai, alpha aur beta chains ka bana hua hai, aur ye beta produce hota hai pancreas mein. Iska functions kya hai? Ye function to bahut basic function hai, iska kaafi important hai. Its main function is enabling the cell to take up glucose, it is required for the normal glucose homeostasis. बेटा ये glucose के लिए जो हमारा insulin होता है ये हमारी body में glucose के level को क्या करता है? Maintain करता है, ठीक है ना? तो इसका बहुत important है human में involvement में इसकी basically diabetic. अगर आपके insulin production नहीं होता तो diabetic glucose के level increase होता body में तो diabetic तो condition आती है. So this is the basic of the insulin. So insulin is basically secreted by these are the Langerhans cells, beta is the Langerhans cells and they produce the insulin. So ye aapke samne insulin dikha raha hai, theek hai, ye cells hote hain jo ki insulin kya karte hain, produce karte hain, aur insulin kya karte hain, fir glucose ko metabolize karne mein kya karte hain, help karte hain. To ye hamare human ka pancreas hai. Pancreas mein hamare paas kya hote hain, islet of Langerhans cells hote hain, वो गैस फ्रीज करते हैं ब्लड में इंसुलिन को, हमारे ग्लूकोज की मेटाबोलाइज ग्लूकोज को प्रॉपर मेटाबोलाइज उसका लेवल को मेंटेन करने में क्या करता है बेटा, हेल्प करता है. अब देखिए ह्यूमन इंसुलिन के जो बेसिकली जीन्स हैं, बेसिकली तो ये हमारे पास ह्यूमन इंसुलिन के जीन है, ठीक है. ये एक्सोन है, दीज आर द इंट्रॉन, एक्सोन 1, एक्सोन 2 एंड एक्सोन 3 एंड दे आर रिस्पांसिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द दैट पॉलीपेप्टाइड ह्यूमन इंसुलिन. So human insulin के जो gene है बेटा ये कहाँ पाई जाती है? This gene is found on the chromosome number 11. Chromosome number 11 पे जैसे देखिए 11 number chromosome है, ये आपका बेटा ये long arm है, ये क्या है? Short arm है. तो short arm पे आपके पास 11 chromosome पे short arm पे आपके पास क्या मिलती है human insulin की, क्या मिलती है बेटा? Gene मिलती है. Structure of insulin क्या है? अब बेटा इसका structure बहुत important है. इंसुलिन बेटा दो पेप्टाइड्स का बना हुआ है. पेप्टाइड्स का मतलब क्या होता है बेटा? जब हमारे अमीनो एसिड एक दूसरे के साथ पेप्टाइड बॉन्ड के साथ जुड़ते हैं तो उनको क्या बोलते हैं? पेप्टाइड्स बोलते हैं. तो ये दो पॉलीपेप्टाइड्स के बने हुए हैं. पॉलीपेप्टाइड्स इसमें दो चेन कौन सी आती है? तो अल्फा चेन आती है, क्या आती है? बीटा चेन आती है. देखिए ये आपको दिखाई दे रहा है, द वन चेन इज दिस वन चेन इज अल्फा चेन. तो बेटा जो अल्फा चेन होती है वो 21 अमीनो एसिड की बनी होती है. अल्फा चेन में आपके पास 21 अमीनो एसिड होते हैं, 21 different amino acid peptide bond के साथ जुड़े होते हैं. तो peptide bond के साथ जब जुड़ते हैं 21 amino acid तो वो क्या बनाते हैं? Polypeptide alpha chain. ऐसे ही हमारे 30 amino acid आपस में polypeptide chain आपस में peptide bond के साथ CONH जो group होता है peptide bond का उसके साथ जुड़ के ये बनाते हैं beta chain. तो alpha और beta chain आपस में क्या करते हैं? Combine करते हैं by a disulfide bond, ठीक है ना? जो आपके alpha और beta chain आपस में क्या करते हैं? Combine with the help of disulfide bond. अब इसमें जो डाइसल्फाइड बॉन्ड बनता है वो दोनों के 16 अमीनो एसिड के बीच में हमारे पास डाइसल्फाइड बॉन्ड बनता है. तो जब ये दोनों अल्फा बीटा चेन्स ये आपके सल्फाइड बॉन्ड के साथ अटैच हो जाती है आपस में तो ये क्या बनाती है आपकी हार्मोन, दैट इज अ पॉलीपेप्टाइड चेन हार्मोन, दैट इज अ ह्यूमन इंसुलिन. तो बेटा एक पॉइंट याद रखिए, ह्यूमन इंसुलिन आपका दो पॉलीपेप्टाइड का बना हुआ है, अल्फा और बीटा चेन, ठीक है, व्हिच आर लिंक्ड बाय द डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है ना. Insulin composed of two peptide chain, alpha chain and beta chain. Alpha chain and beta chain are linked together by the two disulfide bonds and additional disulfide bond with the alpha chain. तो बेटा देखिए यहाँ पे आपके पास ये देखिए एक ये एक disulfide bond है, ये दो disulfide bond, ये तीन disulfide bond, ठीक है ना बेटा. Alpha chain consists of 21 amino acid. बेटा alpha chain जो है आपकी polypeptide उसमें आपका 21 amino acid होते हैं. तो ये point बहुत important NEET level question पूछा जा सकता है. और जो बीटा चेन है आपके पास 31 अमीनो, इसमें 30 अमीनो एसिड की बनी होती है. तो दिस इज अबाउट द ह्यूमन इंसुलिन स्ट्रक्चर. अब
अब देखिए बेटा इंसुलिन प्रोसेसिंग इन पैंक्रियास सेल्स में कैसे होती है, ठीक है। अब जैसे हमारे इंसुलिन क्या है, सबसे पहले क्या प्रोसेस आता है न्यूक्लियस में, बेसिकली क्या होती है फॉर्मेशन होती है इंसुलिन की, ठीक है। पेप्टाइड बॉन्ड जो आपके पास न्यूक्लियस में आपको पता है एमआरएनए बनता है, एमआरएनए से क्या बनती है प्रोटीन बनती है। तो ये देखिए यहाँ पे फॉर्म होते हैं फॉर्म ऑफ प्रो इंसुलिन। उसके बाद ये प्रो इंसुलिन आपके पास इट एंटर इनटू द बेटा बेसिकली गॉल्गी अपैरेटस में आता है, ठीक है। गॉल्गी अपैरेटस में आने के बाद ये बेसिकली क्या होता है, ये मॉडिफाई होता है, मॉडिफाई करने से सी पेप्टाइड लगती है। क्या लगती है बेटा, सी पेप्टाइड चेन लगती है। सी पेप्टाइड लगने के बाद इट कन्वर्ट्स इनटू अ इंसुलिन फॉर्म, इट कन्वर्ट इनटू द इंसुलिन, ठीक है। फिर इंसुलिन आपकी बॉडी में क्या होते हैं, फिर ये बेसिकली ट्रांसपोर्ट होते हैं या इसको सिक्रीट होते हैं, ठीक है ना बेटा। ये पॉइंट क्लियर है, क्लियर बोलो। इसको अगर मैं चाहूँ तो आपको एक और लेवल में एक्सप्लेन कर सकता हूँ, ठीक है। सो इन द फर्स्ट पार्ट वी हैव डिस्कस्ड द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द ह्यूमन इंसुलिन, ठीक है। सो नेक्स्ट पार्ट में आपको मैं बताना चाह रहा हूँ, देखिए जो ये पेप्टाइड हार्मोन है इंसुलिन स्टार्ट एज अ प्रो एज अ प्री प्रो इंसुलिन। सबसे पहले जो आपके पास क्या बनता है, प्री प्रो इंसुलिन बनता है, ठीक है। तो ये आपके पास राइबोसोम्स में बनता है साइमल्टेनियसली, ये कहाँ चला जाता है, एंडोप्लाज्मिक ल्यूमेन में चला जाता है। एंडोप्लाज्मिक ल्यूमेन में जाती है जो प्रो इंसुलिन होता है, ये बेटा बेसिकली इमेच्योर प्रोटीन में फॉर्म होता है। फिर ये जो प्रो इंसुलिन आपको मैंने बताया था, ये कहाँ एंटर करता है, गॉल्गी अपैरेटस में। ये आपका एंडोप्लाज्मिक ल्यूमेन है, ये आपका गॉल्गी अपैरेटस, गॉल्गी अपैरेटस में जाके प्रो इंसुलिन आपका सी पेप्टाइड की बॉन्डिंग के साथ इंसुलिन में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब उसके बाद बेटा ये इंसुलिन आपकी कैपिलरीज में, ब्लड कैपिलरीज में क्या होता है बेटा, सिक्रीट। तो ये पॉइंट ऑफ याद रखना इंसुलिन की प्रोसेस। तो बेटा इंसुलिन का एक बहुत बड़ा सा एक बेसिक फंक्शन है कि इंसुलिन क्या करता है। जैसे मान लीजिए ये आपका इंसुलिन का साइकिल है, ठीक है। तो इंसुलिन क्या करता है, इट इज रिलीज बाय द बीटा सेल ऑफ पैंक्रियास, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये बेसिकली आपकी बेसिकली बॉडी में शुगर लेवल क्या करता है, कम करता है, ठीक है। तो इंसुलिन क्या करता है, ग्लूकोज को मेटाबोलाइज करने में, ग्लूकोज को रिमूव करने में क्या करता है, हेल्प करता है। और ग्लूकोज को वो बेटा स्टोर करता है ग्लाइकोजन की फॉर्म में, समझ के मेरी बात। तो ग्लूकोज के लेवल को ब्लड में मेंटेन करने के लिए हमारा इंसुलिन क्या होता है, रिक्वायर्ड होता है, क्लियर। अब मान लीजिए अगर हमारे पास इंसुलिन की प्रॉपर प्रोडक्शन नहीं है, हमारे पास इंसुलिन प्रोडक्शन क्या हो रही, कम हो रही है, तो ब्लड में क्या होगा, बेसिकली क्या होगा, ग्लूकोज के लेवल क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। ड्यू टू विच द डायबिटिक कंडीशन क्या होती है, हमारी स्टार्ट होती है। इंसुलिन लॉन्ग रिकॉग्नाइज्ड द प्राइमरी रेगुलेटर ऑफ दैट ब्लड ग्लूकोज इज नाउ आल्सो अंडरस्टूड टू प्ले अ की रोल इन द न्यूरोप्लास्टिसिटी, न्यूरो मॉड्यूलेशन एंड द न्यूरोट्रॉफिसिटी, द प्रोसेस ऑफ न्यूरल ग्रोथ स्टिम्युलेटेड बाय न्यूरल डिफरेंशिएशन एंड सर्वाइवल। तो आपके पास इतना पॉइंट याद रखना है कि जो आपका ये बेसिकली इंसुलिन है, बेसिक फंक्शन आपके लिए नीट लेवल के लिए पूछा जा सकता है कि जो आपका इंसुलिन होता है ये आपके बेसिकली ग्लूकोज लेवल को मेंटेन करने में हेल्प करता है। तो आज की जो रिसर्च में लेटेस्ट रिसर्च में ये पता लगाया गया कि इसका न्यूरल के ग्रोथ पे भी बहुत ज़्यादा क्या है, इसका इफेक्ट है। अब देखिए फेलियर टू प्रोड्यूस और यूज ऑफ इंसुलिन, ठीक है। तो ये नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ इंसुलिन। विदाउट इंसुलिन द ब्लड ग्लूकोज बिल्ड अप इन द ब्लड एंड द सेल स्टार्ट फॉर द एनर्जी सोर्सेस। बेटा जब तक इंसुलिन नहीं होगा तो ग्लूकोज का जो ब्लड ग्लूकोज लेवल का ब्लड क्या होगा आपका, बिल्डअप होगा और जो सेल होगे दैट दे बेसिकली स्टार्ट ऑफ द एनर्जी सोर्सेज। सम ऑफ द सिम्पटम दैट अकर इंक्लूड फटीग, कॉन्स्टेंट इन्फेक्शन, ब्लड आई, ठीक है, हाथ पैर जो बेसिकली फूलना शुरू हो जाते हैं। तो ये बेसिकली इसके फंक्शंस हैं। सेल विच बिगन टू यूज फैट एनर्जी सोर्स स्टोर्ड फॉर द एमरजेंसीज। बेटा अब जब आपके पास इंसुलिन नहीं है तो आपका ग्लूकोज प्रॉपर मेटाबोलाइज नहीं होता, ये ग्लूकोज प्रॉपरली मेटाबोलाइज नहीं होता, ठीक है। जब ग्लूकोज प्रॉपर मेटाबोलाइज नहीं होता तो बॉडी के पास एनर्जी नहीं रहती। अब वो एनर्जी कहाँ से लेगा बेटा, फैट से लेगा। व्हेन दिस हैपन फॉर टू लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम द बॉडी प्रोड्यूस कीटोन। अब ऐसा है कि जब आपको याद होगा आपने एक्सक्रीटरी सिस्टम प्लस वन में किया हुआ है कि जब हमारी बॉडी जब बहुत ज़्यादा फैट मेटाबोलाइज करनी शुरू कर देती है तो एक कीटोनीरिया कंडीशन आती है। कीटोनीरिया में क्या होता है,
कि हमारे जो बेसिकली यूरिन में कीटोन की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से हमारा जो ब्लड है वो एसिडिक हो जाता है और हमारे पास काफ़ी डिजीज लगने के चांसेस हो जाते हैं. क्लियर? द कीटोन कैन पॉइजन किल द सेल इफ दे बिल्ड अप इन द बॉडी ओवर अ एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ टाइम. दिस कैन लीड टू द इलनेस एंड कोमा. ये पॉइंट्स और लग गया इंपॉर्टेंट है. इंसुलिन का इंसुलिन अगर नहीं होगी बेटा तो ग्लूकोज आपकी बॉडी में मेटाबोलाइज नहीं होगा, जिसके कारण आपका बेसिकली सेल के पास एनर्जी नहीं होगी. तो सेल को कोप अप करने के लिए फिर वो फैट को क्या करेगा, मेटाबोलाइज करेगा. जब फैट को मेटाबोलाइज करेगा, फैट की ज़्यादा मेटाबोलिज्म के साथ इंसुलिन की प्रोडक्शन बेसिकली कीटोन की जो फॉर्मेशन है बॉडी में बढ़ जाती है. इसकी वजह से हमारे जो ब्लड में एसिडिक कंडीशन होती है जो कि हमें डिजीज और इलनेस को क्या करती है, स्टार्ट करती है. अच्छा, मेन सिम्टम क्या है डायबिटीज के? सबसे पहले ये जो न्यूरल सिस्टम पे भी इसका काफ़ी इफेक्ट है. ठीक है, वेट लॉस पे, रेस्पिरेशन पे भी इसका काफ़ी इफेक्ट है. ठीक है, ब्रीथ, स्मेल ऑफ एसीटोन, आपके आईसाइट पे काफ़ी इफेक्ट है, गैस्ट्रिक पे भी काफ़ी इफेक्ट है और यूरिनरी सिस्टम पे भी. तो ये मेन ये पार्ट्स को बॉडी के क्या करती है, डायबिटीज क्या करती है बेटा, अफेक्ट करती है. सिम्टम्स क्या है डायबिटीज के? हमेशा टायर्ड रहता है पर्सन, हंगरी रहता है. ठीक है, इन्फेक्शन रहती है, नंबर ऑफ टिंगलिंग ऑन द फिट्स, ऑलवेज थर्स्टी, सडन वेट लॉस होना शुरू हो जाता है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन भी एक है और एक आपके पास जो ब्लरी विजन है प्रॉपर दिखता नहीं है, ये भी आपका डायबिटिक का. ट्रीटमेंट क्या है इसका? अब देखिए ट्रीटमेंट क्या आएगा इसका. अब इसका ट्रीटमेंट ये है कि पहले हमने क्या किया, जैसे इंसुलिन नहीं है हमारे पास, मान लीजिए इंसुलिन की प्रोडक्शन कम है बॉडी में तो बाहर से हमें उसको इंजेक्ट करना पड़ेगा इंसुलिन. तो इंसुलिन अगर आपके पास नहीं है तो सबसे पहले क्या हुआ, हमें इंसुलिन हमने प्रोड्यूस करी, हमने इंसुलिन एक्सट्रैक्ट करी क्योंकि एनिमल से, एनिमल के पैंक्रिया से. अब उससे क्या हुआ, एनिमल से जब पैंक्रिया से आपने इंसुलिन एक्सट्रैक्ट करी क्योंकि तो क्या हुआ, तो वो जो इंसुलिन है उसने क्या किया, कई जगह कई जो बेसिकली ह्यूमन बॉडी में उसने अपना रिस्पॉन्स देना शुरू कर दिया, एक्शन होना शुरू, उसके अगेंस्ट क्या होगा, बॉडी ने रिस्पॉन्स देना शुरू कर दिया. तो वो बॉडी ने एक्सेप्ट नहीं किया, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. अब इसको एक इसका जो हल करने के लिए हमने क्या किया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी यहाँ पे रोल प्ले करने के लिए आई. उन्होंने क्या किया, ह्यूमन इंसुलिन का जीन लिया, उसको वेक्टर में डाला. ठीक है, और वेक्टर को सेल होस्ट सेल में डाल दिया. अब वो जो जीन है वो होस्ट सेल में जाके क्या करेगा, एक्सप्रेस करेगा. एक्सप्रेस जब करेगा तो वो ह्यूमन इंसुलिन क्या करेगा, प्रोड्यूस करेगा, जिसको बाद में प्यूरीफाई करके कंसनट्रेट करके हम उसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं. तो यहाँ पे हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का रोल आता है. प्रॉब्लम क्या है, एनिमल इंसुलिन ली, स्वाइन काउ से ली, सिंथेटिक ह्यूमन इंसुलिन क्या है, डिफरेंट स्लाइटली डिफरेंट कंपोजिशन. अब इसके अब देखिए अगर यहाँ तो प्रॉब्लम ये है कि अगर आप इंसुलिन चाहे एनिमल से ले लें या आप सिंथेटिक करें, अब सिंथेटिक में कंपोजिशन डिफरेंट है. ह्यूमन बॉडी प्रोड्यूस एंटीबॉडीज अगेंस्ट एनिमल इंसुलिन, इन्फ्लामेशन एज द एरिया ऑफ इंजेक्शन, दो प्रॉब्लम आ गई. अब ह्यूमन बॉडी ने एनिमल इंसुलिन के अगेंस्ट क्या करना शुरू कर दिया, रिस्पॉन्स देना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से क्या हो गया, इन्फ्लामेशन हो गई, एक्सेप्ट ही नहीं किया. अब ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. अब इसके कारण लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस आनी शुरू होगी. ठीक है, अब ऐसा है कि कई बार ऐसा है कि एनिमल में भी आपके पास इंसुलिन की प्रोडक्शन क्या होती, कम होती है. तो ये सब प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास क्या आती है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी. न्यू टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस थ्रू द न्यू फील्ड ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी. इसमें क्या है, ब्रेक थ्रू क्या आया, रिकॉम्बिनेंट ह्यूमन इंसुलिन प्रोड्यूस हुआ. क्या प्रोड्यूस हुआ बेटा, रिकॉम्बिनेंट ह्यूमन इंसुलिन. ये क्या होता है, ये एक इंसुलिन होता है जो हम कहां से बनाते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए व्हिच इज द ह्यूमन इंसुलिन. मैंने बताया अभी आपको कि आपने क्या करना है, आपने ह्यूमन की जीन लेनी है, ह्यूमन की जीन आपने वेक्टर में डालनी, वेक्टर को आपने होस्ट डीएनए में डालना, होस्ट डीएनए में जाके वो वाला जो ह्यूमन जीन है इंसुलिन जीन है वो एक्सप्रेस करेगा, वो प्रोटीन प्रोड्यूस करेगा, तो वो हम बाद में एक्सट्रैक्ट करके उसको फर्दर हम यूज करेंगे फॉर द इंजेक्टिंग. अब देखिए ये आपने सारा कुछ पहले चैप्टर में किया हुआ है. जैसे ह्यूमन पैंक्रिया सेल लिया, ठीक है जी, ह्यूमन पैंक्रिया सेल के आपने यहाँ से क्या ले लिया, जीन ले लिया, ये इसको होस्ट जीन बोलते हैं, ये जीन ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं, जैसे आप बोलते हैं जीन ऑफ इंटरेस्ट, ये जीन ऑफ इंटरेस्ट है आपकी. तो यहाँ से आपने ह्यूमन इंसुलिन जीन ले ली और ये आपका क्या है, बैक्टीरिया है. यहाँ से क्या ले लिया आपने, वैक्टर ले लिया. क्या ले लिया यहाँ से, वैक्टर. यहाँ से वैक्टर ले लिया, ठीक है, यहाँ से आपने क्या ले लिया, वेक्टर. ठीक है, जैसे ये आपके पास बैक्टीरिया है, यहाँ से वेक्टर ले लिया और यहाँ से आपके पास क्या आ रही है, जीन आ रही है. दोनों कंबाइन होकर यहाँ पे क्या बनते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए. क्या बनते हैं यहाँ पे, रिकॉम्बिनेंट डीएनए. तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए को आपने
ये एक होस्ट सेल जिसको बैक्टीरिया बोलते हैं उसमें आपने इसको क्या करवा दिया, इंट्रोड्यूस करवा दिया, जिसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्म्ड। उसके बाद आपने ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है, बैक्टीरिया है, ये वाले बैक्टीरिया को आपने फर्मेंटेशन बायोरिएक्टर, इसको बायोरिएक्टर बोलते हैं, इसको बायोरिएक्टर में लार्ज स्केल लेवल पे क्या करवाया, इसको ग्रो करवाया, मल्टीप्लाई करवाया। अब ये जो आपके पास ह्यूमन इंसुलिन की जीन है, ये इस रिएक्टर के अंदर क्या करेगी, एक्सप्रेस करेगी। एक्सप्रेस किस में करेगी, जीन एमआरएनए में कन्वर्ट होगी, एमआरएनए प्रोटीन में जाएगा, तो ये कन्वर्ट होगी आपकी इंसुलिन में। तो इंसुलिन हम यहाँ से क्या करेंगे, बाद में इंसुलिन को हम यहाँ से क्या करवाएंगे, डाउनस्ट्रीमिंग करवाएंगे। क्या करवाएंगे, डाउनस्ट्रीमिंग। डाउनस्ट्रीमिंग का मतलब है यहाँ से आप इंसुलिन क्या करवाओगे, एक्सट्रैक्ट करवाओगे, प्यूरीफाई करवाओगे, फर्दर ये क्या बन जाएगा आपका, ह्यूमन इंसुलिन। क्लियर? तो इस डायग्राम को आप फोकस करके भी देख सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट हमारा ये था, ठीक है, यहाँ से हमने क्या लिया, प्लाज्मिक डीएनए जो वेक्टर होता है, ठीक है, यहाँ से हमारे पास क्या आया, जीन ऑफ इंटरेस्ट आया ह्यूमन इंसुलिन का, कंबाइन कर दिया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन गया। उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशन करवा दी, ट्रांसफॉर्मेशन के बाद इसको हमने रिकॉम्बिनेंट जो हमारे ट्रांसफॉर्म सेल थे इसको मैंने बायोरिएक्टर में लार्ज के लेवल पे ग्रो करवाया। हमें यहाँ से बहुत सारे प्रोटीन्स मिले, हमारे यहाँ से इंसुलिन आए, पॉलीपेप्टाइड बने, वो मैंने एक्सट्रैक्ट करवाए बाय द डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। उसके बाद इसलिए हमारा क्या बन गया, ह्यूमन इंसुलिन। अब ऐसा है कि रिकॉम्बिनेंट इंसुलिन अप्रोचेस हमारे पास कंपनी ने की, एक तो ये कंपनी थी एली लिली, इसने बैक्टीरिया होस्ट लिया था, इसने क्या लिया था, बैक्टीरिया, और एक आई थी नोवो नॉर्डिस, इसने क्या लिया था, यीस्ट को लिया था एज ए होस्ट। दो कंपनीज ने काम शुरू किया था, ठीक है। अब होस्ट एंड यूज फॉर इंसुलिन प्रोडक्शन हमारा क्या है, मेनली बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया को हम यूज कर सकते हैं फॉर द होस्ट सेल। एडवांटेजेस क्या है, इकोलाई सिस्टम को, अगर आप इकोलाई को, बैक्टीरिया को एज ए होस्ट यूज करते हैं तो उसका एडवांटेजेस क्या है, सिंपल है, जेनेटिक वेरिफिकेशन कर सकते हैं, कॉस्ट मिनिमल आ रही है, डबलिंग टाइम बहुत फास्ट है, बैक्टीरिया बहुत जल्दी डबल, जितना जल्दी डबल करेगा उतनी ही ज्यादा आपकी जीन की कॉपीज बनेगी, जितनी जीन की कॉपीज बनेंगी उतना ज्यादा आपके पास इंसुलिन की क्या होगी, आपके पास प्रोडक्शन होने वाली, ठीक है। एस्टैब्लिश रेगुलेटरी ट्रैक रिकॉर्ड्स, फर्मेंटेशन, ईज ऑफ स्केलिंग अप। स्केलिंग अप का मतलब क्या होता है, जैसे आपने पहले 5 लीटर पे ग्रो करवाया, 5 से 10 लीटर, 10 से 50 लीटर, 50 लीटर से 100 लीटर, तो ये आपको स्केलिंग अप होता है। और इसमें प्यूरिफिकेशन भी क्या है, हमारे लिए ईजी है, इसलिए हम बैक्टीरिया को एज ए होस्ट सेल यूज करते हैं। अब डिसएडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है इसका, लॉस ऑफ प्लास्टिड, अगर आप प्लास्टिड लॉस होता तो ये हमारी एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी क्या होती, लॉस होती है, ठीक है। अब कई बार क्या होता है, हमारे सेल के अंदर ही हमारे पास बहुत ज़्यादा हेटरोलोगस प्रोटीन्स बन जाते हैं, ठीक है, वो हेटरोलोगस प्रोटीन की वजह से हमारे पास जो प्यूरिफिकेशन बहुत दिक्कत आती है, ठीक है। फिर उसके बाद इम्प्रॉपर प्रॉपर बेसिकली दैट प्रोटीन रिफोल्डिंग, प्रॉपर प्रोटीन का एक बेसिकली स्ट्रक्चर नहीं बन पाता, फोल्डिंग नहीं हो पाती, लैक ऑफ पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन। पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन होता है कि जैसे आपके पास अल्फा चेन बीटा चेन बनी, अब अल्फा चेन बीटा चेन के बीच में क्या बनना है, डाइसल्फाइड बॉन्ड, वो नहीं बन रहा है आपके, अनेबल हो गया, ठीक है। और उसके बाद एंडोटॉक्सिन कंटेमिनेशन, कंटेमिनेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, एंडोटॉक्सिन पुअर सिक्रीशन है, और यहाँ पे क्या हो सकता है, प्रोटोलिटिक डाइजेशन, मतलब कि ये जो है डाइजेशन एंड डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग में क्या क्रिएट कर सकता है, आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, जो आपका टॉक्सिन प्रोड्यूस होगा डिजेक्टिव। अब इसमें हम वेक्टर कौन सा यूज करते हैं, जैसे आपके पास ये, हम ये वेक्टर यूज कर सकते हैं फॉर द पक 19 वेक्टर यूज कर सकते हैं, ये डबल स्ट्रैंडेड वेक्टर है, ठीक है, जो कि हमने विच इज फाउंड इन द बैक्टीरिया, ये पक वेक्टर है। इसमें कौन कौन सी जीन है, देखिए लैक जेड जीन है यहाँ पे, ये ओ आर, आपको पता ही है वेक्टर में क्या क्या चाहिए हमें, ओ आर तो चाहिए चाहिए, ये यहाँ पे क्या है, एम्पलिसिन आपके पास, ये जीन आपकी रेजिस्टेंट एंटीबायोटिक जीन है, ये क्या है, लैक जेड अल्फा, तो ये तीन आपके पास जीन है पक 19 वेक्टर में। अब एडवांटेजेस क्या है बैक्टीरिया प्लास्मिड को यूज करने का, इजी हैंडल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड सिलेक्शन कैटेगरी है, यूजफुल क्लोनिंग डीएनए फ्रैगमेंट, मतलब कि इसमें आप डीएनए बहुत ज्यादा स्मॉल डीएनए फ्रैगमेंट क्या कर सकते हैं, क्लोन कर सकते हैं, इजी टू हैंडल है, सिलेक्शन बहुत ईजी है, जैसे लैक जेड जीन है, लैक जेड जीन से आप क्या कर सकते हो, सिलेक्शन कर सकते हैं। अब डिसएडवांटेज क्या है, ये लार्ज डीएनए मॉलिक्यूल अपटेक नहीं कर सकते। अब इसके बाद हमारे पास और कौन कौन से होस्ट सेल यूज कर सकते हैं इंसुलिन प्रोडक्शन के लिए, एक आपके पास आता है सैक्रोमाइसिस सर्वेसे, ये एक यूकेरियोटिक माइक्रोब है व्हिच इज यूज्ड फॉर द प्रोटीन एक्सप्रेशन,
that require post-translation modification. तो बेटा ये Saccharomyces cerevisiae में आपके पास पता है क्या है, पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन बहुत अच्छी होती है. मतलब कि जैसे आपके पास जब प्रोटीन बन जाता है ना, उसकी फोल्डिंग, उसमें डाइसल्फाइड बॉन्ड की फॉर्मेशन के लिए क्या स्पेशलाइज है Saccharomyces cerevisiae. एडवांटेजेस क्या है, नॉन पैथोजेनिक है, रैपिड ग्रोथ आती है, डिस्पर्स सेल है, जल्दी ग्रोथ होती है, और ये कोई भी मीडियम पे क्या कर सकते हैं, डिफाइंड मीडियम पे क्या कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं. अब ये इसमें जो डीएनए ट्रांसफॉर्मेशन के जो आपके पास परसेंटेजेस हैं, जो आपके पास बेसिकली जिसको हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन की जो परसेंटेज, वो क्या रहती है यहाँ पे, हाई रहती है. डिसएडवांटेज क्या है, ये Saccharomyces cerevisiae इज नॉट एज ए प्रोडक्टिव एज ईपोलाई. मतलब कि इतना ज़्यादा प्रोडक्टिव नहीं है इसके, इसका जो ग्रोथ रेट है वो बैक्टीरिया की वजह से क्या रहता है, स्लो रहता है. अब क्या है बेटा, एक्सप्रेशन वेक्टर यूज इन द Saccharomyces cerevisiae, इसमें जो आपका वेक्टर यूज होता है वो क्या यूज होता है, एक तो यीस्ट आर्टिकल से क्रोमोसोम यूज कर सकते हैं इन दिस बेसिकली एज एक्सप्रेशन वेक्टर इन द Saccharomyces cerevisiae. तो ये जो यीस्ट आर्टिकल क्रोमोसोम है, ये ह्यूमन इंजीनियर डीएनए मॉलिक्यूल होता है जो कि डीएनए सीक्वेंसेस को क्लोन करने में क्या करता है, हेल्प करता है. ये प्लाज्मिड वेक्टर है, यूज टू क्लोन अ डीएनए फ्रेगमेंट लार्जर देन 100 KB. अगर आपको 100 KB से ज़्यादा क्लोन आपको उसकी कॉपीज बनानी, तो आप ये बाई एसी क्रोमोसोम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं. ये सर्कुलर फॉर्म है, व्हेन दे रेप्लिकेटेड और मैनिपुलेटेड इन द ईकोलाई. तो बेटा ये बेसिकली क्या है, ये एक लीनियर मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होता है. ये आप इसमें इतनी बात याद रखिए, जो आपका यीस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम है, ये लार्ज डीएनए फ्रेगमेंट को कॉपीज बनाने में क्या करते हैं आपको. बेटा देखिए, इंसुलिन की प्रोडक्शन के लिए आपके पास कौन कौन सी दो मेन वो आती है, अपस्ट्रीमिंग एंड डाउनस्ट्रीमिंग. अपस्ट्रीमिंग का मतलब है जो आप पूरा काम पहले करते हैं, आपने क्या किया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए लिया, उसे होस्ट में ट्रांसफॉर्म करवाया, फिर ट्रांसफॉर्म को रिएक्टर में डाला, वो सारा अपस्ट्रीम है. उसके बाद जब वो आपके पास इंसुलिन बन जाता है, उसको प्यूरीफाई करने को क्या बोलते हैं, डाउनस्ट्रीम बोलते हैं. ठीक है, अब देखिए अपस्ट्रीम, बेसिकली अपस्ट्रीम प्रोसेस में क्या होता है, ये बेसिकली क्या है, बायो रिएक्टर में आपने क्या किया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को जो होस्ट सेल को ग्रो करवाया. ठीक है, अपस्ट्रीम प्रोसेस में क्या है, फेजेस एडवांटेजेस क्या है, बेसिकली क्या है, बेसिक इजी है, विजिबल है. सो इसमें आपके पास डिसएडवांटेजेस क्या आती है, प्योर अगर आपके पास, जैसे आपके पास बायो रिएक्टर है, मान लीजिए उसमें आपके पास माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ नहीं हो रही, कारण क्या हो सकता है, पुअर एरेशन, आप प्रॉपर उसको एरेशन नहीं दे रहे, इम्पेलर जैम्स, जो आपके पास जो मिक्सिंग चल रहा है प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहे, और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके पास स्टरलाइजेशन. स्टरलाइजेशन हमें क्या चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चाहिए इसमें, ताकि आपके पास अनइवन माइक्रो ग्रो ना कर सके. तो जैसे ये अपस्ट्रीम प्रोसेस में, जैसे देखिए ये आपके पास ये बायो रिएक्टर है, ये आपके पास बायो रिएक्टर है, आपने क्या किया, जो आपका वो था ना ट्रांसफॉर्म सेल, वो ट्रांसफॉर्म किया जिसमें आपके पास रिकॉम्बिनेंट डीएनए था, आपने उसको इस बायो रिएक्टर में डाल देना. इस बायो रिएक्टर में जब डाल देंगे तो मोटर चलेगी, यहाँ से मोटर मिक्सिंग करेगी. अब वो इस ये जो न्यूट्रल मीडियम पे क्या करेगा, वो ग्रो करेगा, यहाँ पे बहुत सारे क्या बनाएगा, कॉपीज बनाएगा. ठीक है, तो इसको बोलते हैं स्टर बायो रिएक्टर. क्या बोलते हैं, स्टर बायो रिएक्टर. ठीक है, इसमें क्या होता है, वो प्रॉपरली क्या करेगा, ग्रो करेगा. उसके बाद जब यहाँ पे बहुत सारे हमारे जो प्रोटीन मॉलिक्यूल क्या हो जाएंगे, फॉर्म हो जाएंगे, एक्सप्रेस होंगे, तो बाद में हम इसमें से, यहाँ से बाद में इसमें क्या कर सकते हैं, एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं फॉर द प्यूरिफिकेशन. अब बायोरिएक्टर का क्या यूसेज है, बायोरिएक्टर में सबसे पहले पीएच कंट्रोल, टेम्परेचर कंट्रोल हो सकता है. ठीक है, अब बायोरिएक्टर को कल को आप 5 लीटर से लेके 500 लीटर तक भी लेके जा सकते हो. मान लो आपने 5 लीटर पे पहले काम किया, आपको आपको लग रहा है कि हाँ भी प्रोडक्ट बहुत अच्छा बन रहा है, कल को आप इसको 5 लीटर से 500 लीटर तक भी क्या कर सकते हैं, इसको इंक्रीज कर सकते हैं प्रोडक्शन. अब डिसएडवांटेजेस क्या है इसकी, बायोरिएक्टर की कॉस्टली है, वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, पंप्स बहुत यूज होते हैं. ठीक है, इसको हमें क्या करना पड़ता है, स्टरलाइजेशन, प्रॉपर क्लोनिंग चाहिए प्रॉपरली. स्टरलाइजेशन का मतलब पता क्या होता है, स्टरलाइजेशन का मतलब होता है बेटा कि जब आपने जैसे घर में, जैसे हम देखिए हम क्या करते हैं, जैसे छोटे बच्चे होते हैं हमारे घर में, उनके लिए बॉटल्स होती हैं, उनको गर्म पानी में हम वॉश करते हैं, दैट इज स्टरलाइजेशन. मतलब कि आप माइक्रोब को किल करना है रिएक्टर में, आप स्टीम के साथ करें, वाटर के साथ करें, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टरलाइजेशन. तो आपको पता है बायोरिएक्टर के लिए आपको क्या चाहिए, चिलर्स चाहिए, ताकि टेम्परेचर क्या हो सके आपका,
मेंटेन हो सके। अब बायोरिएक्टर की कंडीशंस क्या है, मतलब कि आपका जो ह्यूमन इंसुलिन है उसके लिए कंडीशंस क्या है। बेसिकली इसका ग्रोथ रेट कितना होता है 31 आवर्स का। अगर आपका 10 लीटर का रिएक्टर है, मान लीजिए अगर आपका 10 लीटर का रिएक्टर है, 10 लीटर रिएक्टर में आपका टाइम कितना लगता है इंसुलिन बनने में, 31 आवर्स। पीएच कितना लगता है 7, और टेम्परेचर कितना चाहिए 37 डिग्री से। बेटा डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग का मतलब क्या होता है, रिमूवल ऑफ इनसॉल्युबल प्रोडक्ट्स। जैसे आपके पास जब आपका ये बन जाता है, बेसिकली ह्यूमन इंसुलिन बन जाता है, तो आपको क्या करना है, फिल्ट्रेशन करनी है, सेंट्रीफ्यूगेशन करनी है। उसके बाद आपको प्रोडक्ट को क्या करना है, आइसोलेट करना है। आइसोलेट के बाद उसको हम क्या करना है, कंसनट्रेट करते हैं। कंसनट्रेट के बाद हमारे पास क्या बन जाता है, फाइनल प्रोडक्ट। सो विद दिस वी कम टू एन एंड विद द बेसिक बायोटेक्नोलॉजिकल फॉर्मेशन एंड हाउ इट इज फॉर्म इन द इंडस्ट्रीज। इसके बारे में सारा आपको मैंने बताया इंसुलिन प्रोडक्शन के लिए। सो वी विल डिस्कस मोर इन द नेक्स्ट वीडियो अबाउट द ह्यूमन इंसुलिन। थैंक यू।